फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने पोको M6 एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आपके मोबाइल फ़ोन में जो स्पीकर के साउंड की प्रॉब्लम है उसे आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में भी साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो सबसे पहले आपको मोबाइल फ़ोन का ये फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ना ऐप्स का ये वाला ऑप्शन है, इसे सिलेक्ट करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर आपको सिस्टम ऐप लिखा है, इसे सिलेक्ट करना है। इस पेज में आप नीचे आएंगे तो आपको ये एंड्रॉयड सिस्टम इसे सेलेक्ट करना है। इस वाले पेज में आपको है ना स्टोरेज का ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है। अब इस पेज में क्लियर कैच का ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है। ये पेज आएगा, इसे ओके करना है तो आपका एक कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है। ठीक है, अब देखिए एक काम ये भी करना है, आपके फ़ोन का जो स्पीकर होता है स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है, तो ध्यान रखना है स्पीकर को हल्के हाथों से साफ कर लेना है। ठीक है ना। अब दोस्तों ये जो मेरे बताए हुए तरीके ना, इन सभी तरीकों को आपको यूज़ करना है, इससे आपके मोबाइल फ़ोन में स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए इन तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहाँ पर आपको चले जाना है सर्विस सेंटर में, और वहाँ पर आपको अपना मोबाइल फ़ोन दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के ना हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसके कारण आपके मोबाइल फ़ोन में स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। ठीक है।